दोस्तों, इसकी बहन जैसे बाहर जाने की कोशिश करती है। ये इसे बाहर जाने से रोकने लगती है। तब ये फ्यूचर देखती है कि इसका एक्सीडेंट हो गया है। तब ये लड़की पूछती है क्या हुआ। तब ये लड़की बोलती है मुझे ये शो देखनी है। ये बोलकर रोने लगती है। तब ये लड़की इसे ये दिखाकर बोलती है मैं इनका शो देखने जा रही हूँ। फिर ये इसे मूर्ख बनाकर चली जाती है। फिर ये लड़की ट्रैफिक पुलिस बन के इसकी गाड़ी को रोक देती है और इससे इसकी गाड़ी की पेपर मांगती है। तभी ये लड़की इसके नाम लेकर बोलती है और ये समझ जाती है कि ये मेरी बहन है। फिर ये अपने फ्रेंड को फोन लगाकर बोलती है कुछ भी करके उसे रोको। फिर ये जैसे ही होटल में आती है कि ये लड़का इसके पास जाकर अपना बॉडी दिखाने लगता है। फिर ये लड़की इस लड़के को उठाकर पटक देती है, मानो जैसे ये जैकी चैन की बहन हो। अगली पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें।